आदरणीय इंद्रेश जी, बंदे आनंद जी, बम्बई से पधारे सोनी जी, हमारी विदुषी बहन उनके पतिदेव भी जाफरी साहब भी बैठे हैं। उन्होंने बहुत ही सुंदर ढंग से कोशिश की थोड़े समय में दादा शिवों के बारे में जोड़ने की कोशिश की। शीशम बंसर जिसने बहुत थोड़ी उम्र में ही मांडुक्य उपनिषद और सारे इन चीज़ों से अध्ययन करते हुए वास्तुशास्त्र ज्योतिष इतने विस्तृत रूप में अध्ययन किया कि साथ PhD प्राप्त की। उनके माता पिता निश्चित तौर पर आज अपने आप को बहुत गौरवान्वित हैं। बिहारी जी, वीरेंद्र जी ने सबको जोड़ के आज ये कार्यक्रम किया और मुझे भी अवसर दिया यहाँ आने का। मैं बेटी शीशम को आशीर्वाद देते हुए आपको धन्यवाद देता हूँ। मुझे जीवन में संस्कृत पढ़ने का अवसर नहीं मिला क्योंकि साइंस के विद्यार्थी थे, परंतु संस्कृत के छठी में मेरे जो शास्त्री जी थे, प्रकाश चंद्र शास्त्री, वो पढ़ाते पढ़ाते में कुछ चीज़ें ऐसी समझा देते थे जो आज तक याद है। जब अपोलो प्रोग्राम चला था अमेरिका का, उस समय उन्होंने 1 सेकंड में कितनेवां हिस्सा के एक श्लोक से बताया। उस समय हमारी समस्या उतनी नहीं थी, परंतु उन्होंने समझाया था कि 1 सेकंड के कितनेवें हिस्से तक हम गणना कर सकते थे जो अपोलो प्रोग्राम में प्रयुक्त हुई। उस समय शायद ध्यान गया, परंतु बाद के जीवन में ध्यान आया कि ये तो संस्कृत पढ़ना तो अनिवार्य होना चाहिए। और मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आपने गुरुचरण दास का नाम कितने लोगों ने सुना है? शायद अधिकांश लोगों ने नहीं सुना होगा। एक बहुत बड़े सेलिब्रिटी हैं, PNG के CEO रहे हैं अमेरिका में। उनका मन आया 50 साल के बाद में अमेरिका की सेवा करने के बजाय भारत जाके अपने देश की सेवा करो। भारत आ गए। भारत को जानने के लिए उन्होंने भारत का भ्रमण किया, क्योंकि एक ही तरीका है कि भारत को जानने के लिए स्वामी विवेकानंद ने भी भ्रमण किया था, बाकी सभी लोगों ने, गांधी जी ने भी। परंतु भारत को जानने के 2 राउंड के बाद भी उनको समझ में नहीं आया। उनको समझ में आया कि भारत को जानने के लिए संस्कृत को जानना जरूरी है। तो संस्कृत का अध्ययन करने के लिए देश में कई जगह गए। बनारस की सबसे बड़ा नाम था। वहाँ भी उनको जिसकी बैकग्राउंड संस्कृत की ना हो, उसको संस्कृत को पढ़ना आसान नहीं। तो फिर अमेरिका गए, वहाँ से ग्रेजुएशन में संस्कृत की वहाँ की यूनिवर्सिटी से, और एक किताब आगे लिखी हुई पढ़ने लायक किताब है, महाभारत पे आधारित है कि ठीक रहना या सही रहना कितना मुश्किल काम है। महाभारत को बेस बना के लिखी है और जो नौजवान बैठे हैं किताब पढ़नी चाहिए। मैं इसलिए बता रहा हूँ कि शीशम ने कॉमर्स करते करते कोई बैकग्राउंड नहीं, अध्यात्म के लिए साइंस बैकग्राउंड वालों को फिर भी आसानी है, क्योंकि मैं थोड़ा सा अपने को जब जोड़ता हूँ स्पिरिचुअलिज्म को, तो साइंस बैकग्राउंड के लोगों को थोड़ी आसानी है। माइंड इंग्लिश भी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड की, इसलिए इनको बहुत जल्दी समझ में आया। और इसलिए पूरे देश में ऐसे लोगों को एकत्रित करना प्रारंभ किया जिनके अंदर काम करना लगभग मुश्किल समझा जाता था। वो भी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के ब्रांडेड आदमी का उस क्षेत्र में घुसना लगभग वर्जित है। जहाँ से हमारे जाफरी साहब तक आई है, या तो आज हजारों लोगों तक वो पहुँच गए पिछले 15-20 साल में। और जब समझ में आता है कि साउंड, फिजिक्स, ओम, अब लखनऊ में जाफरी साहब जरूर गए, आजमगढ़ के हैं, वो इमामबाड़े में आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर थोड़ी सी माचिस भी जलाएं तो उसकी आवाज़ पहुँचती है। या बीजापुर का भी जाए कर्नाटक में, तो साउंड का कितना परफेक्शन था कि हमें मालूम था कि 332 पर सेकंड चलेगी, तो उसके हिसाब से वो वापस आएगी। इतनी बड़ी नॉलेज थी हमारे आर्किटेक्चर सिस्टम में, हमारे वास्तुशास्त्र में, हम सब कुछ भूल गए। फिर से याद करने की आवश्यकता है। और भारत पर गौरव करने वाले लोगों की नई जमात इसलिए पैदा नहीं हुई कि हमारे स्कूलों से संस्कृत को बाहर कर दिया, हिंदी नाम मात्र की रह गई। अपने पोते पोते से बात कर रहे हैं, फिर 58 बोले तो नहीं समझ में आता। कितना बड़ा दुर्भाग्य है कि बाबा बताओ, इंग्लिश में बताओ, तो कैसी नॉलेज दे रहे हैं।
इसलिए अपने पर गर्व करने वाले भारतीयों की आवश्यकता है। मैं एक उदाहरण केरल का दूंगा, क्योंकि ओम से जोड़ते कि मैं बहुत बड़ा इन चीजों में विद्वान नहीं, परंतु केरल में आज भी विद्या आरंभ होती है, बच्चे को जब थोड़ा सा बोलना आ जाए, थोड़ा सिखाना प्रारंभ करें, तो वहाँ को इस्लाम को मानने वाले भी, क्रिश्चियनिटी को मानने वाले भी आज भी घर के अंदर ट्रेडिशनल रूप में, नंबूदरी बाद भी जो मुख्यमंत्री रहे, बहुत बड़े नेता रहे, उनको भी कहना पड़ा था कि मैंने अपने घर में जो मेरे ग्रैंड डॉटर या सन को आज भी बच्चे की जीभ पर ओम लिखवाते हैं विद्या प्रारंभ के टाइम में। वो बेशक धर्म उनके परिवर्तन हो गए हों, घर का ट्रेडिशन आज भी बाकी है। कोई पता करना चाहे तो आज भी केरल के मित्रों से पूछ सकते। मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हम अपने ऊपर गर्व करना सीखें। भारत का लगभग 2600 साल पहले जो शल्य चिकित्सा थी, जो ग्रंथ अवेलेबल हैं, चरक संहिता है, दूसरी चीजें हैं, या बाण भट्ट हैं, वो 2600-2700 साल पहले जो कुछ लिख के गए हैं, संहिताएं हैं, लिखित है, उनके ऊपर ऑस्ट्रेलिया का जो सबसे बढ़िया मेडिकल कॉलेज है, वहाँ स्टैचू लग सकता है हमारे उस शल्य चिकित्सा के जनक का, जिसको हम शायद नाम भी पूछे तो 2-4 हाथ खड़े होंगे। आप तो ये तो सारे संस्कृत, तो क्यों इस स्कूल की शिक्षा पद्धति में इनको पढ़ाया गया? सौभाग्य से नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति धीरे धीरे इस साल से लागू हो जाएगी। ये सब चीजें पढ़ाएंगे तो बच्चे को लगे ना हम किसी हीन भावना में ग्रस्त, हमें पूजा पाठ की भाषा हमें नहीं आती, वो उसमें पूजा पाठ हो रहा है, जो रिचुअल्स होते हैं शास्त्री जी अभी बैठे हुए, हमारे राजकाज की भाषा जो आम लोगों को नहीं आती, उसमें राजकाज हो रहा है। न्याय व्यवस्था उस भाषा में पहले अभी फारसी मीडियम इंग्लिश में, जिसको आम लोग समझ ही नहीं पाते, इसीलिए 3 करोड़ वोट में बैठे, क्योंकि हमने अपना सब कुछ छोड़ दिया था, उसको फिर से हम जागृत करें। वही राष्ट्रीय शिक्षा नीति का महत्वपूर्ण कार्य होगा, मैं समझता हूँ ये होगा निश्चित तौर पर। उस पीढ़ी का निर्माण हम कर पाए जो अपने ऊपर गर्व कर सके, अपने अंदर की हीन भावना हटा सके, और ये कह सके कि हमारे पूर्वज वाकई विश्वगुरु थे। उसके लिए एक पुस्तक मैं आप सबसे कह रहा हूँ, छोटी सी पुस्तक है, इतनी पुस्तक, सलील गेवाली की एक पुस्तक है, कहीं नोट कर ले, खरीद ले, मंगा ले। सलील गेवाली मेघालय में, शिलांग में रहते हैं, उन्होंने बड़ी मेहनत कर वो पुस्तक निकाली है, लगभग सब भाषाओं में हमने करा दिया था साथ में, कि भारत के बारे में विदेशी लोगों ने कब कब क्या क्या कहा, जिससे भारत के लोग गर्व कर सके। मुश्किल से 100 पेज की किताब है वो पुस्तक। यदि अपने घर में आप लाकर अपने पोते पोती, देवता देवती या छोटे के साथ बैठ के थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, तो उस बच्चे को आप देखेंगे 2-3 साल में बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा, उसकी सोचने की शक्ति बढ़ेगी, और वो भी आइंस्टीन की तरह सोचने की कल्पना कर सकता है। न्यूटन केवल 500 साल पहले कुछ कहा हो, कोपरनिकस ने कहा हो कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है तो उसको मारने की सजा दी जाए, जिस क्रिश्चियनिटी में वो हमसे सुपीरियर हो गए, और जिन्होंने ब्रह्मांड के बारे में, सूर्य की दूरी के बारे में, सेकंडों के बारे में इस ढंग से बचा दिया कि सूर्य कितनी दूर है, वो अपने आप को हीन भावना, अनपढ़, भेड़ चलाने वाले, ये जो हमें विशेषण दिए, हमने उन सबको स्वीकार कर लिया, उसको हमें हटाने की आवश्यकता है। एक चीज का वो ध्यान दिलाऊंगा मैं, अपने ऊपर गर्व कर लें। विश्व की सबसे बड़ी लेबोरेटरी जो इसमें करना चाहते थे कि गॉड पार्टिकल है, भगवान है, इसको सिद्ध करने के लिए विश्व के सभी वैज्ञानिकों ने मिलकर बहुत बड़ी लेबोरेटरी जिनेवा, स्विट्जरलैंड में, थोड़ा सा गूगल सर्च करके सर्च करके आपको उसके बारे में जो आया अंत में, इसके बारे में कौन सा प्रतीक चिन्हित होंगे, इसके डिपिक्ट करने के लिए, इसको समझाने के लिए उस लेबोरेटरी के बाहर कोई एक ऐसी चीज लगाई जाए जिससे कि सबको समझ में आ जाए कि क्यों बनाई जा रही है गॉड पार्टिकल खुंडा। आपको आश्चर्य होगा, उसके लिए सभी वैज्ञानिकों ने सर्वसम्मति से तय किया कि भगवान शिव का नृत्य करते हुए जो मुद्रा है उसका स्टेचू उसके बाहर लगाना चाहिए। उसके लिए रिक्वेस्ट भेजी, सौभाग्य से अटल जी उस समय प्रधानमंत्री थे, उस रिक्वेस्ट को स्वीकार किया गया, एक बहुत बड़ा स्टेचू भगवान के वहाँ भेजा गया, वो लग गया है।
सारा जीवन 1971 या पीछे दिया हुआ है। हजारों लोग कुर्बानियाँ लोगों ने दी हैं, उनके कुछ सपने हैं। सपने यही है कि भारत फिर से विश्व गुरु बने, भारत फिर से सोने की चिड़िया बने। जिस दिन ज्ञान में हम आगे हो जाएंगे, नॉलेज सोसाइटी का निर्माण हो जाएगा, रुपया पैसा तो तुरंत अपने आप आएगा। रुपया पैसा की बड़ी चीज़ नहीं है। सरस्वती के हम मानने वाले बन जाए, इन चीज़ों को समझने वाले बन जाए कि जो ओम पर आधारित पूरी सृष्टि की जो रचना है उसको समझ लेंगे तो आप अपने आप को, मैं समझता हूँ, अच्छे भारतीय, अच्छे विश्व नागरिक बनने में, बनाने में हम सहायक होंगे। मैं अपनी ओर से आशीर्वाद देता हूँ, इस काम को आगे जारी रखें। ये काम साथ की गिनती में नहीं, इसको सामान्य भाषा में सामान्य लोगों तक ये बातें पहुँच जाएँ, तो उसके लिए प्रयास करते रहें। रमेश जी, उनकी धर्मपत्नी, बेटी के आज के शास्त्र से बोलते वो सब मिलजुल कर इसको प्रोत्साहन दें, इसको मदद करें कि थोड़ा लेखन में और लगे, अध्ययन करें।